स्टोरी ऑफ मिसाइल मैन ऑफ इंडिया। दोस्तों इस स्टोरी में कुछ अलग है। What was the event in which to give a new direction to your life, show you the way to grow into a great scientist? वह कौन सी घटना थी जिसने एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन को एक नई दिशा दी, उन्हें एक महान वैज्ञानिक बनने का मार्ग दिया? ये घटना उस समय की है जब कलाम 10 वर्ष के थे और 5वीं कक्षा में पढ़ा करते थे। उनके अध्यापक श्री शिव सुब्रमण्यम अय्यर उन्हें चिड़िया के उड़ने का सिद्धांत समझा रहे थे। उन्होंने ब्लैक बोर्ड पर चित्र बनाकर सभी बच्चों को लगभग 20 मिनट तक समझाया कि चिड़िया कैसे उड़ती है। अध्यापक ने बताया कि पंख फड़फड़ाने और संतुलन बनाने के लिए उसकी पूंछें कैसे काम करती हैं। पूरा समझाकर उन्होंने कलाम से पूछा कि समझ आया? कलाम और कई बच्चों ने कहा कि हमें समझ में नहीं आया। इस पर अध्यापक क्रोधित होने के बदले वे उन्हें समुद्र तट पर ले गए। वहाँ कलाम अनेक पक्षियों को उड़ते हुए देखा। वहाँ पक्षियों की उड़ान भरने की प्रक्रिया उन्हें अच्छी तरह समझ में आ गई। पैरों की मरोड़, पंखों की गति, पूंछों से संतुलन, सभी क्रियाएं अब उन्हें स्पष्ट हो गया। रामेश्वर के तट पर पक्षियों की उड़ान उनके मन की गहराइयों तक उतर गई। यह जीवन का महत्वपूर्ण अध्याय था उनका। इसके बाद ही उन्होंने उड़ान विज्ञान को अपना विषय बनाने का निश्चय किया था। कलाम सर ने छात्रों के लिए कुछ उद्देश्य बनाए थे। पहला उद्देश्य, सपना वो नहीं है जो आप नींद में देखें, सपना वो है जो आप नींद ही नहीं आने दें। दूसरा, सूरज की तरह चमकना है तो सूरज की तरह जलना भी होगा। तीसरा, आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते पर अपनी आदतें बदल सकते हैं। यकीन मानिए, आदतें आपका भविष्य बदल देगी। ये उद्देश्य वो महान व्यक्ति का है जिसने इतनी उपलब्धियों प्राप्त होने के बाद भी इनका व्यक्तित्व इतना श्रेष्ठ, सरल और सादगी से भरपूर था। दोस्तों एपीजे अब्दुल कलाम, जिनका पूरा नाम अब्दुल पाकिर जैनुलब्दीन अब्दुल कलाम है, था उनका टाइटल मिसाइल मैन ऑफ इंडिया। इनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु के रामेश्वर में एक मुसलमान परिवार में हुआ। उनके पिता जैनुलब्दीन एक नाविका थे और माता एक हाउसवाइफ थी। अपने स्कूल के दिनों में कलाम पढ़ाई लिखाई में सामान्य थे पर नई चीज़ों सीखने के लिए हमेशा तैयार रहते। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करें, पर कमेंट में ये बताएं कि आपके जीवन का क्या उद्देश्य है और कौन सा उद्देश्य आपको प्रेरित किया आपको बनने में या बनेंगे।